अस्सलाम वालेकुम, आप सबको एक दफ़ा फिर से मेरे किचन में खुशामदीद। और आज हम बनाने वाले हैं वाइट कौरमा। तो उसके इंग्रेडिएंट जो है वो हम देख लेते हैं। तो ये देखें, सबसे पहले मैंने 1 kg जो है चिकन लिया है और उसके बाद ये प्याज है और प्याज को मैंने लिए 3 बड़े साइज़ की जो है वो मैंने प्याज लिए हैं। और जो है 3 टमाटर लिए मैंने, उनको भी मैंने गोल स्लाइस में काट लिए। और उसके बाद 2 नींबू हैं और 2 हरी मिर्चें। और ये कुछ सलाद का सामान है, 2 खीरे हैं और ये धनिया और कुछ पुदीना। इसकी हम जो है चटनी बना लेंगे। और ये मसाला जार देख लेते हैं। 1 टीस्पून जो है वो मैंने लिया है ज़ीरा। और उसके बाद 1 टीस्पून मैंने लिया है धनिया पाउडर। और उसके बाद 2 टीस्पून मैंने लिया है ब्लैक पेपर। और 1 टीस्पून मैंने लिया है सॉल्ट। और 1 टीस्पून मैंने लिया है गरम मसाला। तो ये मसाला जाते हैं। और साथ जो है ये अदरक लहसुन का पेस्ट है। और ये जो है ये क्रीम है, ठीक है। 1 कप जो है वो हमने फ्रेश क्रीम ली है। तो ये सब इंग्रेडिएंट्स थे। तो चलें फिर हम अपनी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो है हम इसमें 2 टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे कढ़ाई में। 2 टेबलस्पून ऑयल डाल दिए हमने। अब इसके गर्म होने के बाद हम इसमें प्याज डाल देंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे प्याज और स्लो फ्लेम में इसको ब्राउन कर लेंगे। जब तक प्याज ब्राउन हो रही थी उतनी देर में हमने सलाद को काट लिया। अब हम इसको फ्रिज में रख देंगे और फिर खाने के साथ इसको सर्व करेंगे। प्याज जो है हमारी ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हम इसके अंदर जो है वो चिकन डाल देंगे। और चिकन को तब तक हिलाएंगे जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसको और गोश्त का कलर जो है वो चेंज कर लेंगे। गोश्त का कलर जो है वो चेंज हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे सब मसाला जात। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। अब सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम लोग। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, 1/2 कप। अब हम स्लो फ्लेम करके इसको ढक देंगे ताकि हमारा जो है गोश्त गल जाए। 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम अपने गोश्त को चेक करते हैं। हमारा गोश्त जो है वो गल चुका है। अब हम इसके अंदर जो है वो क्रीम डाल देंगे।
अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दो मिनट के लिए और पकाएंगे गोश्त को और फिर उसे उतार लेंगे। हमारा वाइट कौरमा जो है वो तैयार हो चुका है। अब एंड पे हम जो है वो धनिया डाल देंगे। हमारा वाइट कौरमा जो है वो तैयार है। अगर आप लोगों को हमारी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाजमी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक करना नहीं भूलिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।